कोई भी जेट एयरक्राफ्ट अगर साउंड की स्पीड से ज्यादा चल रहा होता है तो कुछ ऐसी सी आवाज आती है। ये आवाज इतनी तेज होती है कि 10 किलोमीटर से भी ज्यादा दूरी पर खड़े हुए आदमी को अच्छे से सुनाई देती है और इस आवाज को कहते हैं सोनिक बूम। पर जब इतनी तेज आवाज 10 किलोमीटर दूर खड़े आदमी को आ सकती है तो पायलट को ये आवाज कितनी जोर से आती होगी। जब कोई भी ऑब्जेक्ट साउंड से ज्यादा की स्पीड पर ट्रेवल करता है तो ऐसे में जेट के सामने आने वाली जो वेव्स होती हैं वो एक दूसरे के ऊपर ऐड होने लगती हैं और सोनिक बूम प्रोड्यूस करती हैं। यूजुअली जो सोनिक बूम दिखाई देता है वो किसी भी जेट के पीछे कोने का शेप का दिखाई देता है। एक्चुअली ये एक वेपर कोन्स होते हैं जो कि एयरक्राफ्ट के सुपर